बहुत असंवेदनशील सरकार है हमारी। जब तमिलनाडु ने निर्णय लिया और अपने आप ये कहा कि कफ सिरप में ऑलरेडी वो तत्व पाए गए जिससे बच्चों की जान जाती है, फिर भी हमारे मुख्यमंत्री क्लीन चिट देते, हमारे स्वास्थ्य मंत्री क्लीन चिट देते रहे, मतलब सरकार क्लीन चिट देती रही। अभी 15 बच्चों की मौत के बाद डॉक्टर पे कार्रवाई होना, उसको गिरफ्तार करना, कफ सायरप को बेंड करना, मतलब आपने 15 बच्चों की हत्या तो की, सरकारी हत्या है। अगर सरकार में थोड़ी बहुत मर्यादा हो तो इसी वक्त स्वास्थ्य मंत्री का इस्तीफा लेना चाहिए। थोड़ी नैतिक दायित्व हो या कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी के प्रति आप समझते हैं कि हमसे गलती हुई तो आदरणीय शुक्ला जी इस्तीफा दो अपने पद से। इतना निर्दयी मत बनो। ये सरकार है या सर्कस, समझ में ही नहीं आता। डॉक्टर के खिलाफ एफआईआर भी हुई है, गिरफ्तारी भी हुई है, उससे बच्चों की जान आ रही है, उससे बच्चों के माता पिता को किस तरीके का कंपनसेशन हो रहा है? क्या सरकार सरकारी हत्याओं करने का लाइसेंस ले लिया है? मैं मानता हूं मुख्यमंत्री को इसी वक्त स्वास्थ्य मंत्री को पद से हटा देना चाहिए।